हेलो एंड वेलकम टू मॉम्स डायरीज़। आज मैं आपके लिए एक होम रेमेडी लेके आई हूँ जो सर्दी खांसी में बहुत ही फ़ायदेमंद है और ये बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको सर्दी खांसी से राहत देता है। इसके लिए मैंने यहाँ अदरक लिया है, इसका छिलका निकाल ले और इस तरह ग्रेट करके ले। ग्रेट किए हुए अदरक से इस तरह निचोड़ के रस निकाल ले, नीचे छन्नी रखे। अब 1 चम्मच अदरक का रस ले और 1 चम्मच शहद ले। बच्चों के लिए आप ज़्यादा शहद ले सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करें और रात को सोते समय इसे पिए। इसे पीने के बाद ऊपर से गरम हल्दी वाला दूध पिए। यहाँ पे मैंने गरम दूध लिया है, इसमें हल्दी ड्रॉप्स या हल्दी पाउडर डालें। ये रेमेडी आप रात में सोते समय ज़रूर फॉलो करें, इससे सर्दी खांसी दोनों से बहुत राहत मिलती है। इसके अलावा तुलसी सिरप आप बच्चों को रोज़ सुबह खाली पेट पिलाएं, इससे बच्चों की इम्यूनिटी पावर स्ट्रांग होगी। ये बहुत स्ट्रांग होता है तो आप पानी में 1 चम्मच मिक्स करके पिलाएं। खांसी के लिए अडुल्सा सिरप भी बहुत अच्छा है, इसे भी आप बच्चों को दे सकते हैं। तो ये थे कुछ उपाय जो मैं मेरे बेटे के लिए फॉलो करती हूँ। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मॉम्स डायरीज़ को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।